हाँ तो गाइस, एक और ब्रांड न्यू वीडियो में आपका स्वागत है। तो आज की वीडियो में साउंड इफेक्ट पे होने वाली है, तो मैं आपको कुछ इस तरह के साउंड इफेक्ट दूंगा। तो मैं आपको 50+ साउंड इफेक्ट दूंगा जिसे आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो आप इसे अपनी वीडियो में भी यूज़ कर सकते हैं। तो अब आप सोच रहे होंगे कि ये नॉन कॉपीराइट फ्री है कि नहीं, तो मैं बता दूं ये बिल्कुल नॉन कॉपीराइट फ्री है, जिसे आप अपनी वीडियो में यूज़ कर सकते हैं। तो अब इसे डाउनलोड करने के लिए मैंने कॉमेंट बॉक्स में एक लिंक दे दिया है, जिस पर आप क्लिक करके इसे डाउनलोड कर लेना और इस तरह नए नए वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें।